પર્યટન સ્થળ દીવ થી મોટા સમાચાર આવ્યા છે સિંહનો પજવણીનો વિડિયો થયો વાયરલ પર્યટન સ્થળ દીવના ડાંગરવાડી ગામે બે દિવસ પહેલા જંગલના રાજા સિંહેવાડી ગામના મુખ્ય માર્ગ પર મારણ કરી હતી ત્યારબાદ પહાડી વિસ્તાર અને બાવળો અને સરુના જંગલો તરફ પ્રસ્થાન કરી ગયો હતો દીવ વન વિભાગના અધિકારીઓ અને વન કર્મીઓ આ જંગલના રાજાના નિશાન દેવ ઉપર નજર રાખી વિવિધ જગ્યા ઉપર ટ્રેક કરી અને પાંજરે પૂરવાની તજવીજ હાથ ધરી રહ્યા હતા એવા જંગલનો શેડ્યુલ 1 નો આ પ્રાણી કહેવાય તેથી તેની જાળવણી ખૂબ જ રાખવી જરૂરી હોવાથી તેને કોઈ પણ જાતનો નુકસાન ન કરી શકાય પણ જંગલનો રાજા સિંહ તો રાજા કહેવાય આ રાજા કોઈના ઈશારા પર થોડું ચાલવાનું પોતાની મનમરજી પ્રમાણે એકલો ગમે ત્યાં જવા નીકળી અને નાગવા રોડ પરથી ગોમતી માતા બીચના دریا કિનારાના વણાકવારા નાગવા રોડના મુખ્ય માર્ગ પર સિંહ ચાલતો જતો હતો

और पिछले कुछ दिनों से यहाँ पे लायन का मूवमेंट होने का खबर आ रहा था तो हम लोग अपनी तरफ से इसको थोड़ा ट्रैक करने की कोशिश कर रहे हैं तो इसमें पता चला है कैमरा ट्रैप से कि एक मेल लायन है जो यंग एडल्ट है जो इस एरिया में कुछ दिनों से घूम रहा है और इसके लिए फिर हम लोगों ने उपाय योजना करने के लिए हम लोगों ने पहले कैमरा ट्रैप्स में उसको कैप्चर किया था तो पता चला कि एक मेल लायन है तो हम लोगों ने जिस एरिया में वो घूम रहा था उस एरिया में अभी केजेस भी इंस्टॉल कर लिए हैं और रेगुलरली इसको ट्रैक कर रहे हैं जैसे रात में भी नाइट पेट्रोलिंग भी होती है उसमें भी हमारे स्टाफ लोग रहते हैं कहीं से कुछ रिपोर्ट आता है तो इमीडिएटली हम लोग अपना मूव करते हैं यहाँ से इसके साथ साथ जो गुजरात फॉरेस्ट डिपार्टमेंट जो नेबरिंग स्टेट में है उनसे भी हम लोग लग लगातार कॉन्टैक्ट में है क्योंकि वो इस लायन को ट्रैक करने में और मूव मूवमेंट में वो हमारे साथ में जुड़े हुए हैं तो वो लोग भी हमारे साथ में रहते हैं और एज़ ऑन कॉल वो uh, हमारी टीम के साथ जॉइंटली किसी भी ऑपरेशन में वो ऑलमोस्ट uh, रेडी है उनके साथ भी फॉर्मली भी हम लोग कम्युनिकेट करते रहते हैं तो जॉइंटली वी होप के अगले कुछ दिनों में उस लाइन को हम लोग ट्रैक कर पाएंगे अगर वो यहाँ पे रहता है तो हम लोग उसको कैप्चर करने की कोशिश करेंगे क्योंकि रेजिडेंशल एरियाज़ भी आसपास ही हैं वैसे तो ये काफ़ी बड़ा जंगल है और यहाँ पर पिछले कई सालों से ये जनरली लाइन मूवमेंट का एरिया रहा है यहाँ पे लाइन आता जाता रहता है तो ये कोई नई चीज़ नहीं है इस एरिया के लिए और लोगों को भी ये चीज़ पता है तो सबसे मेरी यही रिक्वेस्ट रहेगी कि कोई पैनिक ना हो और क्योंकि फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आप लोगों के साथ में ही रहेगा और कोई भी कहीं पे भी अगर किसी को कुछ आवाज़ सुनाई देती है या कहीं कुछ दिखता है मूवमेंट किसी लायन का तो इमीडिएटली जो है हमारे स्टाफ्स से उनके साथ इमीडिएटली कांटेक्ट करें हमारा जो एडमिनिस्ट्रेशन है वो भी उनसे भी आप लोग कांटेक्ट कर सकते हैं वो भी हम लोगों को इमीजिएटली बता देंगे तो जितना जल्दी हम लोग मूव करेंगे तो हम लोगों को पॉसिबिलिटी है कि उतना जल्दी हम लोग उसको कैप्चर कर पाएंगे तो पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है फ़ॉरेस्ट डिपार्टमेंट आपके साथ है हम लोग भी दिन रात मिल इसको ट्रैक करने की कोशिश में लगे हुए हैं और जल्दी इसका रिज़ल्ट हम लोगों को देखने को मिले।